नमस्ते दोस्तों, अगर आप भी डॉग लवर हो, आपके घर में एसी लगा है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। जैसा कि हम सब जानते हैं, जहाँ डॉग रहते हैं वहाँ उनके बाल भी ज़रूर गिरते हैं और यही बाल आपके एसी के फ़िल्टर में फंस जाते हैं। इसकी वजह से एसी सही से एयर सक्शन नहीं कर पाता और कूलिंग भी कम हो जाती है। तो आपको करना बस इतना है कि हर 10 से 15 दिन में एसी के फ़िल्टर निकाल कर अच्छे से साफ़ करें। और हाँ, हर साल गर्मियों से पहले एसी की जेट पंप सर्विस ज़रूर करवाएं। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो एसी पर लोड बढ़ जाएगा, वो ओवरहीट होगा, बार बार ट्रिप करेगा और ख़राब होने के चांसेस 99% तक बढ़ जाएंगे। इसलिए ध्यान रखें, हर 10 से 15 दिन में फ़िल्टर साफ़ करें। साल में कम से कम एक बार जेट पंप सर्विस करवाएं। इससे आपका एसी लंबे समय तक बिना दिक्कत के चलेगा और आपको बढ़िया कूलिंग मिलेगी। ऐसी ही छोटी छोटी एसी की टिप्स के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल स्प्लिट टेक प्रो को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।